हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू इजी कुकिंग। आज हम बनाने जा रहे हैं पिनव्हील समोसा, जो कि नॉर्मल समोसे से खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, क्योंकि इसमें बहुत सारी आलू और मैदे की लेयर्स बनी होती है, जिनकी वजह से ये खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनता है। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक और शेयर करना ना भूलें और इसको सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए हम समोसा बनाना शुरू करते हैं। पिनव्हील समोसा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 1 कप के करीब मैदा लिया है, जिससे हम इसका डो तैयार करेंगे। और इसमें 1 छोटा चम्मच नमक डालेंगे और थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे और इनको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है। हमने यहाँ पे 1 कप के करीब मैदा लिया था, तो इसके लिए 1/4 कप हम कुकिंग ऑयल यूज करेंगे डो लगाने के लिए। धीरे धीरे करके इसमें ऑयल डालते जाएंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करते जाएंगे। ऑयल डालने के बाद आप देखें मैदा इस तरह से जुड़ना चाहिए, इस हिसाब से हम ऑयल डालेंगे। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हल्का गर्म पानी लिया है, जिससे हम इसका डो तैयार करेंगे। और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम नॉर्मल डो जैसा इसको तैयार कर लेंगे। और हर डो बनाने के बाद हल्का सा ऑयल से ग्रीस करेंगे। और अब हम इसको प्लास्टिक रैप से कवर कर 15 to 20 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। उतनी देर तक हम स्टफिंग तैयार करते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए एक कढ़ाई में मैंने 1 चम्मच के करीब कुकिंग ऑयल डाला है। इसको अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। ऑयल के गर्म होते ही आधा चम्मच के करीब जीरा डालेंगे इसमें और इसको हल्का सा रोस्ट करेंगे। और उसके बाद इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे थोड़ा सा, और साथ में ही अदरक ग्रेट किया हुआ और 1 हरी मिर्च आप कम से ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग इसमें ले सकते हैं। और इनको हम प्याज को हल्का कलर चेंज होने के लिए पकाएंगे, बहुत ज़्यादा इसको नहीं भूनेंगे। 1 से 1.5 मिनट के लिए इनको हम पकाएंगे। आप देखिए प्याज का कलर काफ़ी चेंज हो गया है, तो इसको हम और ज़्यादा नहीं पकाएंगे। तो अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे और हीट को हम मीडियम पे कर देंगे। और नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, जिस हिसाब से हमें मसाला तैयार करना है। कोरिएंडर पाउडर, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, 1 चम्मच के करीब। गरम मसाला 1 चम्मच। मैंगो पाउडर आधा चम्मच। चाट मसाला आधा चम्मच। इसको चटपटा टेस्ट देने के लिए आप चाहे तो इसमें रेड चिली पाउडर भी मिला सकते हैं। और हल्का सा मिक्स कर लें। और अब यहाँ पे मैंने 2 मीडियम साइज के आलू को बॉईल करने के बाद इस तरह से ग्रेट कर लिया है और इनको मिला देंगे। इसमें हम ग्रेट किए हुए आलू यूज करेंगे ताकि इसमें कोई बड़े पीसेस ना रहे। और इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे। इनको हल्का मिलाने के बाद अब यहाँ पे मैंने 100 ग्राम के करीब ग्रेट किया हुआ पनीर लिया है, इनको भी मिला लें अच्छी तरह से। और आप इसमें चाहे तो अपनी मनपसंद की सब्जियां या फिर मटर भी ऐड कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और यहाँ पे मैंने हीट को बंद कर दिया है। स्टफिंग बनकर तैयार है। तो इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया चॉप किया हुआ डालेंगे, इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे और एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। हमारी स्टफिंग बनकर तैयार है। और साथ में इसके लिए हम बैटर तैयार करेंगे समोसे के लिए। तो मैंने 2 से 3 चम्मच के करीब मैदा लिया है, उसमें हम हल्का हल्का पानी इस तरह से डालते जाएंगे और इसका एक फ्लोइंग बैटर तैयार करेंगे। धीरे धीरे पानी डालेंगे, ध्यान रहे कि इसमें कोई लम्प्स ना बने। तो आप देखिए इस तरह का फ्लोइंग बैटर हमें इसका चाहिए। और इसमें हल्का सा नमक डालेंगे और हल्की सी काली मिर्च और इनको अच्छी तरह से मिला दें। ये हमारा बैटर तैयार हो गया है समोसे के लिए। तो अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो यहाँ पे हमारा डो भी बनकर तैयार है। तो इसको हम 2 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। इतने डो से हम 2 बार समोसे तैयार कर सकते हैं। तो इसको हम लोई बनाकर इसको हम नॉर्मल रोटी जैसा बेल लेंगे। ध्यान रहे कि इसको हमें नॉर्मल रोटी से भी पतला बेलना है। इसको हम थोड़ा जैसे हम मटरी बनाते हैं, मटरी बनाने के लिए हम उसकी रोटी को बहुत ज़्यादा पतला बेलते हैं, उसी तरह बेलना है। अगर हम मोटा रखेंगे तो ये समोसे अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला बेलना है। और यहाँ पे आप देखें मैंने इसको बेल लिया है। अब इसके ऊपर हम स्टफिंग डालेंगे। इससे हम हाफ स्टफिंग इसमें यूज़ करेंगे। और पहले थोड़ी सी मैंने लिया है, इसको इस तरह से फैलाते जाएंगे इसके ऊपर। और अब हम थोड़ी सी और डालेंगे और इसके ऊपर अच्छी तरह से इस तरह से फैला देंगे।
और अब हम इसको रोल करेंगे एक तरफ से कर ध्यान रहे कि जो स्टफिंग हमने डाली है पूरी तरह से लेवल होनी चाहिए। इस तरह से हम इसको रोल करते जाएंगे और अच्छी तरह से इसको रोल कर लेंगे कि इसके एजेस भी अच्छी तरह से चिपक जाए इसके साथ, तो फ्राई करते टाइम खुले ना। और अब इसके एजेस को हल्का हल्का हम इस तरह से काट देंगे और अब इसके समोसे तैयार करना शुरू करेंगे। तो आप 1 इंच या 1 इंच से थोड़ा सा कम इस हिसाब से इसको काटें। इस तरह से छोटे छोटे इसके पार्ट्स बना लें और एक प्लेट में रखते जाएंगे। आप देखिए कि इसमें बहुत अच्छी लेयर्स बन के नजर आ रही है। अगर आप इसको थोड़ा बड़ा बनाना चाहे तो इसकी जो लेंथ है वो आप बढ़ा सकते हैं। अब देखिए ये हमारे बनकर तैयार है। तो अब हम इनको हल्का सा प्रेस करेंगे इस तरह से, चाहे तो बेलने की हेल्प से भी कर सकते हैं इस तरह से। तो इनको हल्का हल्का प्रेस करके हम प्लेट में रखते जाएंगे। इसी तरह हम सभी को कर लेंगे और साथ में ही हम इनको फ्राई करने के लिए ऑयल को भी हीट कर लेंगे। और ये हमारे सारे समोसे बनकर तैयार है फ्राई करने के लिए। तो ऑयल भी हीट हो चुका है। तो हमने जो बैटर बना के रखा था वो लिया है, उसमें हम इस तरह से इसको डिप करेंगे और ऑयल में डालते जाएंगे इस तरह से। और सारे समोसे को हम इसी तरह से बैटर में डिप कर ऑयल में डालते जाएंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज्यादा क्रिस्पी बनते हैं। और थोड़ी देर डालने के बाद इनको हम हल्का हल्का टर्न करते जाएंगे, जोर से ना हिला। और अब हम इनको हाई हीट पर इसी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। आप देखें ये हमारे समोसे का टेक्सचर फ्राई होने के बाद इस तरह का होना चाहिए। आप देखें इसमें लेयर्स बहुत क्लियरली नजर आ रही हैं, दिखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। और इनको अब हम क्लिनिक्स पेपर के ऊपर निकाल लेंगे ताकि इनमें से एक्स्ट्रा ऑयल सारा निकल जाए। और ऐसे ही हम बाकी के भी समोसे बनाकर तैयार कर लेंगे। आप देखें हमारे पिनव्हील समोसे बनकर तैयार है। इनको आप हरी चटनी, इमली की चटनी या फिर केचप के साथ भी बनाकर सर्व कर सकते हैं। किसी भी टाइम पे बहुत इजीली बना सकते हैं। समोसे बनाने से भी कम टाइम इनको बनाने में लगता है और इजीली बन जाते हैं और खाने में भी उनसे ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक और शेयर करना ना भूलें और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ इसको सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।